किसान एकता जिंदाबाद, किसान एकता जिंदाबाद। आज का हमारा प्रोग्राम है जो पंजाब में 6-7 जिलों में भयंकर बाढ़ आई है। जो लोग बाढ़ में फंसे हैं उनकी सहायता वास्ते हम अपने गांव से कलेक्शन कर रहे हैं, डोर टू डोर घूमकर, और जो भी सहायता होगी उसको हम गुरुद्वारा अजीतसर पहुंचाकर विभिन्न गांव से उनको पंजाब में पहुंचाएंगे। जो साथी सुन रहे हैं उनको भी अपने गांव से सहयोग इकट्ठा करके ज़रूरतमंदों की लोगों तक पहुंचाएं। धन्यवाद।